Hello students, I hope you all are fine at your homes. So we are going to discuss the checkpoint question answers of chapter number 16 of physics. So we are starting with the very first question, that is we have to tell whether the statements are true or false. So the first is beta, earth moves from west south to west. No, it moves from west to east. Isliye sun appears to be moving from east to west. Next is sun rises exactly in the east every day. No, in winters वो थोड़ा सा the different angle से rise करता है from east. Next is mercury is the hottest planet. No, mercury नहीं है, venus is the hottest planet. Next is the moon is the natural satellite of the earth. Yes. Next is Orion constellation is hunter shaped. ओरियन जो कॉन्स्टलेशन है बेटा वो हंटर शेप्ड है. येस इट इज ट्रू. नेक्स्ट इज डिफाइन द सोलर सिस्टम. सोलर सिस्टम कंसिस्ट ऑफ सन एंड इट्स 8 प्लैनेट्स अलॉन्ग विद एस्टेरॉइड्स मीटियोर्स एंड मीटियोराइट्स एंड देयर आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स ऑफ द नॉट आर्टिफिशियल नेचुरल सैटेलाइट्स ऑफ द प्लैनेट्स आर ऑल्सो प्रेजेंट इन द सोलर सिस्टम. नेक्स्ट इज वट आर द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ सर्फेस ऑफ द मून. उसमें यू विल एक्सप्लेन द डार्क एंड द ब्राइट पैचेस ऑफ द मून. दैट इज डार्क पैचेस आर नोन एज मारिया एंड द ब्राइटर आर द तेराए एंड द सॉयल ऑफ मून है जो इट इज सेट टू बी रीगोलिथ. नेक्स्ट इज वट इज द डिफरेंस बिटवीन स्टार एंड द प्लैनेट. स्टार जो हैं बेटा दे have their own light, planets do not have their own light and jo planets hain they do not twinkle in the sky but stars twinkle karte hain and revolve the planets revolve around the sun but stars are at a fixed point and jo planets hain they are very very small as compared to the stars. Next is difference between meteor and meteorites. Meteors, they both are pieces of rocks beta, but there is a difference in the size. Meteors are smaller in size whereas meteorites are comparatively larger in size, right? And meteors jo hain they burn completely before reaching the surface of the earth, but jo meteorites hain they do not burn completely and they reach the surface of the earth. Next is differentiate between natural and artificial satellite. Natural satellites are those जैसे मून है बेटा द विच आर ऑलरेडी प्रेजेंट इन द स्पेस एंड दे आर रिवॉल्विंग अराउंड द प्लैनेट्स. वेयर एज आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स आर दोज विच आर लॉन्च्ड बाय ह्यूमंस एंड दे आर प्रोवाइडिंग अस वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन अबाउट कम्युनिकेशन एंड GPS. नेक्स्ट इज नेम एनी टू कॉन्स्टलेशंस एंड वी हैव टू ड्रॉ देयर डायग्राम्स एज वेल. तो एनी टू यू कैन यूज उर्सा मेजर और ओरियन. तो उर्सा मेजर में देर आर 7 स्टार्स जिसे हम सप्तऋषि बोलते हैं एंड इट. नेक्स्ट इज ओरियन. ओरियन की बेल्ट में देर आर 3 स्टार्स एंड जो बेल्ट है बेटा इट फॉर्म्स अ क्वाड्रिलेटरल विद 2 मोर स्टार्स के साथ वो ज्वाइन होके. क्लियर. सो दिस इज हाउ यू कैन ड्रॉ द डायग्राम्स और एल्स यू कैन ऑल्सो ड्रॉ द कैसियोपिया विच इज इन द शेप ऑफ W और M की शेप में. कैसियोपिया constellation is also there. Next is mention any two similarities and dissimilarities between planet and satellite. Similarity between planet and satellite are they both revolve karte hain beta jaise planets revolve around the sun and jo satellites hain they revolve around the planets. Other is that jo दैट इज दे बोथ डो नॉट हैव एनी लाइट. उनके पास अपनी कोई लाइट नहीं होती एंड दे बोथ ऑर्बिट अराउंड अ लार्ज सेलेस्टियल बॉडी. डिसिमिलैरिटीज आर दैट इज के प्लैनेट्स जो हैं वो सन के अराउंड रिवॉल्व करते हैं पर जो सैटेलाइट्स हैं वो सन के अराउंड रिवॉल्व नहीं करते. दे रिवॉल्व अराउंड द planets like earth ka moon hai it is revolving around the earth. Next is a planet is a natural whereas jo satellite hai beta wo natural bhi ho sakti hai and it could be artificial as well. Next is how does the full moon differ from a new moon.
फुल मून इज द नाइट जब हमें फुल डिस्क ऑफ मून इज विजिबल टू अस, एंड न्यू मून इज द नाइट जब हमें नो डिस्क इज विजिबल एट ऑल, नो मून इज विजिबल एंड अ न्यू मून नाइट. नेक्स्ट इज हमने अपना कंप्लीट एड्रेस देना है, तो दिस यू कैन डू बाई योर सेल्फ, आप अपना साइड से यू कैन राइट डाउन. नेक्स्ट इज ड्रॉ द डायग्राम ऑफ सोलर सिस्टम यू एंड यू हैव टू लेबल इट विद द एस्ट्रॉयड बेल्ट ऑल्सो. सो दिस इज हाउ यू कैन ड्रॉ इट. नेक्स्ट इज हाउ विल यू लोकेट द पोजिशन ऑफ पोल स्टार विद द हेल्प ऑफ उर्सा मेजर. तो अगर हम बेटा उर्सा मेजर के लास्ट टू स्टार से इमेजिनरी लाइन ड्रॉ करें एंड एक्सटेंडेड टूवर्ड्स द नॉर्थ डायरेक्शन, तो हमें पोल स्टार ईजिली दिख जाता है. नेक्स्ट इज इफ द अर्थ स्टॉप्स रोटेटिंग, तो क्या होगा अगर अर्थ ने रोटेट करना बंद कर दिया. तो दैट इज बेटा अर्थ अगर रोटेट करना बंद कर देगी तो उसका जो एटमोसफियर है इट विल स्टिल बी रिवॉल्विंग अराउंड द अर्थ. ठीक है, विद द स्पीड ऑफ 1100 माइल्स पर आवर, तो उससे हम भी उसी एटमोसफियर में स्वेप्ट ऑफ हो जाएंगे एंड वी विल ऑल्सो स्टार्ट मूविंग अराउंड विद द सेम स्पीड. क्लियर. एंड 6 मंथ्स के लिए फिर यहाँ पे डे हुआ करेगा एंड 6 मंथ की नाइट होने लग जाएगी ऑन द अर्थ. क्लियर. नेक्स्ट इज हाउ कैन यू से दैट सन इज अ स्टार. हम सन को स्टार कैसे बोलते हैं. हाउ कैन यू से दैट सन इज अ स्टार, बिकॉज सन इज अ ह्यूज बॉल ऑफ गैसेज विच इज हैविंग हीलियम एंड हाइड्रोजन. दे बोथ आर रिएक्टिंग एंड दे आर प्रोड्यूसिंग the heat and light which is reaching us, and uska surface temperature jo hai that is 5500 degree celsius. Next is in a month of the 30 days how many times you will see the full moon, that is only once hum usko dekh sakte hain. Next is give reason for the following statement, that is why jo venus hai wo earth ka twin kyun bola jata hai, usko earth ka twin kyun hai, because uska size is similar to the earth. राइट, एंड उसका शेप भी बिल्कुल सिमिलर है, तो इसीलिए उसको अर्थ का ट्विन भी बोला जाता है. नेक्स्ट इज व्हाई डू वी नीड सैटेलाइट्स. तो ये दिस इज द क्वेश्चन जो हमने प्रैक्टिस जोन्स में एडवांटेजेस ऑफ सैटेलाइट्स में किया है. सो दिस इज ऑलरेडी वी हैव डन. नेक्स्ट इज व्हाई इज द लाइफ पॉसिबल ओनली ऑन अर्थ. तो लाइफ अर्थ पे ही क्यों पॉसिबल है. फर्स्ट इज बेटा कि इस पे वाटर जो है तीनों स्टेट्स में प्रेजेंट है, लिक्विड गैस एंड सॉलिड में. And also it is neither too hot and neither too cold. इस पर oxygen is there and atmosphere भी है and it is at appropriate distance from the sun, due to which इस पर life is possible. Next is why does the moon have extreme temperatures. Extreme temperature means बहुत ज़्यादा high and बहुत ज़्यादा कम temperatures. Clear? So that is only due to the absence of atmosphere, because there is no atmosphere on the moon. So isiliye jo moon hai it cannot trap the sun ki heat, due to which uska temperature warmer reh sake night ko, and jyada badh jata hai in the daytime because atmosphere nahi hai, isiliye jo sun ki radiations hai wo reflect nahi ho pati. So this is it. So these are the question answers. I hope you all are clear with this. So bye bye students.